नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर एन हक HMI प्रेसिडेंट गोपालगंज बिहार। वेलकम टू माय चैनल। इस वीडियो में हम कॉमन कोल्ड्स के बारे में जानेंगे। यह वायरल इन्फेक्शन है जो रीनो वायरस है। यह रेनाइटिस मीन्स नोज का स्वेलिंग, नाक से रिलेटेड होता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होने वाली बीमारी है और यह ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है। इसमें बहुत सारे वायरस होते हैं। फॉर एग्जाम्पल राइनो वायरस, कोरोना वायरस, ओमिक्रॉन वायरस एक्सेट्रा, जो अक्सर जाड़ा एवं पतझड़ के मौसम में होता है। कारण जान लेते हैं। सर्दी लगना, वर्षा में भीगना, ओस लगना, देर तक भीगे कपड़ा पहने रहना, अचानक ठंडा हवा लग जाना, गर्म रूम से सर्द में निकलना, क्राउडेड यानी भीड़ भाड़ में जाना, सिनेमा, ट्रेन, स्टेशन। एलर्जी भी बहुत बड़ा कारण माना जाता है। अब आइए इसका सिम्टम्स यानी लक्षण जान लेते हैं। रनिंग नोज मोस्ट इम्पॉर्टेंट। सर में दर्द, छींक आना, नाक से पानी आना, आँख, नाक एवं चेहरा में सूजन एवं दर्द, आँख से पानी टपकना एवं लाल होना, हल्का बुखार, बेचैनी, पूरे बॉडी में दर्द, सुस्ती, जम्हाई आना, भूख नहीं लगना, गले में खराश इत्यादि पाया जाता है। प्रिवेंशन यानी बचाव जान लेते हैं। रेस्ट, आराम करें, ठंडे हवा से बचें, गर्म पानी लें और पिएं एवं गर्म पानी में नमक डालकर गरारा करें। हेल्दी फूड का सेवन करें एवं गर्म कपड़ा का यूज़ करें। यह 1 वीक से 2 वीक्स अपने आप चला जाता है। अब मेडिसिन के बारे में जान लेते हैं। मेडिसिन नंबर 1 एकोनाइट नेफ्लस। यह फर्स्ट स्टेज की मेडिसिन है। बहुत तेज रफ्तार से आता है और उसी तरह जाता है। फियर एंड फ्राइट, बेचैनी, छींक आना, रनिंग नोज, आँख से पानी, खांसी, बुखार इत्यादि। मेडिसिन नंबर 2 एलियम सिप्पा। लगातार छींक आना, नाक से जलने वाला स्राव निकलना, सर दर्द, सूखा खांसी, आवाज़ बैठे बैठे रहना, आँख सूजी हुई एवं पानी टपकना, खुली हवा अच्छा लगे। मेडिसिन नंबर 3 बेलाडोना। गले में दर्द, सिर दर्द, चेहरा तमतमाया हुआ, खांसी, जुकाम, सडन वायलेंट कंजेशन ऑफ फेस, रेडनेस, हीट एंड बर्न ऑल बॉडी। मेडिसिन नंबर 4 इफ्रेसिया। रनिंग नोज एवं आई का सूजन यानी आँख सूज जाता है एवं बराबर पानी आता रहता है। सर दर्द, बुखार, बेचैनी, चेहरा गरम, छींक आना इत्यादि। मेडिसिन नंबर 5 ब्रायोनिया अल्बा। नज़ला, जुकाम, ड्राई कफ, सर दर्द, फीवर, आराम करना पसंद करता है इत्यादि पाया जाता है। शुक्रिया दोस्तों। हैव ए नाइस डे। जय हिंद। आदाब।